हाय दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मी के ट्रिमर की, जो हमने मंगाया था अमेज़ोन से कुछ महीने पहले। ठीक है, अभी इसकी बात करेंगे हम। आज इसकी खासियत की बात करेंगे। ठीक है भाई, पहली बात तो ये IPX7 है, मतलब यानी ये वाटर प्रूफ है। आप इसको धो भी सकते हो, ऊपर का जो हिस्सा है इसका धो भी सकते हो। केबल जो मिलता है आपको अच्छी क्वालिटी का मिलता है। और ये जो है मी का पाउच, जो आप ट्रैवल के लिए इसको यूज़ कर सकते हो। ठीक है, साथ में आपको 2 हेलमेट्स मिलते हैं, आपको इसके हिसाब से एडजस्ट करने के लिए, आपके ट्रिम के हिसाब से आपको एडजस्ट करने के लिए। ठीक है, साथ में स्टील मिलता है, जो कि आपको अच्छा है। ठीक है, ये दूसरा वाला हेलमेट है। साथ में एक ब्रश मिलता है, जो कंपनी साथ में बॉक्स कंटेंट में प्रोवाइड करती है। ठीक है, ये आपको बता देंगे साथ में कनेक्ट करके हम। और साथ में एडजस्ट कैसे करेंगे उसको, ऑन ऑफ का पावर बटन है, नीचे इंडिकेटर है, जो ये सब अपने लेवल पे, जैसे चार्जिंग का जो लेवल होगा उस हिसाब से वो इंडिकेटर लाइट शो करेगी आपको। ठीक है, कनेक्ट हो चुका है। देखो, साथ में हमने ऊपर से हेलमेट पहना दिया है इसको, और इसको बताएंगे। दिख सकता है आपको, देखो देख सकते हो आप, जो हिसाब से देख रहे हो। हमने पहना दिया इसको अंदर, और ये तो नीचे मी की ब्रांडिंग भी मिलती है आपको। और ये रहा, ऊपर नीचे हो रहा है, जैसे देख सकते हो आप, नीचे ऊपर हो रहा है ये। ठीक है, इसकी भाई एडवांस मतलब क्या, 5 मिनट चार्ज करोगे ना आप, 10 मिनट का आपको बैकअप मिलता है। ठीक है, इसका ये एडवांस है। दूसरी बात, इसमें आपको 90 मिनट तक आपको पावर बैंक, एक बार आप चार्ज करोगे इसको तो बस आपको 10-12 बार आप यूज़ कर सकते हो इसको। इसमें पावर का कुछ इशू ही नहीं है। जैसे मैं यूज़ कर रहा हूँ कुछ महीनों से, मैं तो सिर्फ एक ही बार इसको चार्ज पे लगाया था बस, और कुछ भी नहीं। देखो साथ में, देखो पावर बैंक से कनेक्ट करने के बाद इंडिकेटर शो कर रहा है, मतलब चार्ज फिलहाल कभी मैंने जब लाया था तब उसको लगाया था एक बार, उसके बाद अभी तक लगाया नहीं। ठीक है, आपको हटा के बता देंगे। देखिए सामने, हाँ ठीक है, देखो यहाँ पर दिख रहा है आपको जैसे कि। और जो भी है, देखो बॉक्स पे कंटेंट भी लिखा है, जो जो आपको मिल रहा है। साथ में इसका जो प्राइस थी भाई 1499 की प्राइस थी, पर आपको 1100 में भी फिलहाल अमेज़ोन पे या तो मी.com से मिल जाएगा। ठीक है, कंट्री ऑफ ओरिजिन लिखा है चाइना। देखो यहाँ पर लिखा है टेक्नोलॉजी कहाँ कहाँ से आया है, क्या आता है। छोटी मोटी अनबॉक्सिंग हम लोग आती रहती है भाई। अगर आपको चाहिए ना तो इस कमेंट में बताना है कि भाई आपको कौन सी अनबॉक्सिंग चाहिए, वो हम आपके लिए ज़रूर अनबॉक्सिंग लाएंगे। ठीक है, अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। ठीक है, देखिए बॉक्स तो भाई बच्चों ने हालत ख़राब कर दी है बॉक्स की। ठीक है, छोड़िए, ऐसी छोटी मोटी अनबॉक्सिंग आज के लिए भाई इतना ही। ठीक है, अगर वीडियो पसंद आई ना भाई, लाइक ज़रूर करना। ठीक है, थैंक यू सो मच। ये रहा मैं आपका